वन ऑफ द बिगेस्ट ईविल्स ऑफ आर सोसाइटी. और मैं इट्स नॉट यू नो आई गॉट किड्स एंड आई थिंक इट्स अ वेरी cringeworthy thing to even state from your mouth is that there is something called child abuse that exists in this world, and I think it's very heartbreaking, and it's every time you hear or read something about. Can you please shut the door? Thank you. Can somebody keep the door shut because there's very loud music? Yeah. So I think it is. It's something that, you know, you don't know what to say about it. All you can do is really support the cause in whatever, if somebody is taking an initiative. All you can do is, you know, support it, give it your best, and, you know, try your best to eradicate this, if at all that is possible. Eradicate that mindset completely where, you know, you have any such, you know, human animal living who can think in that direction of abusing a child, because child is you know, kids are hum log bolte hain bacche bhagwan ka roop hain. So I think when you indulge in an act like that, I think it is indulging in abuse with God, with the Almighty, and I think it's the worst karma that you can you know, bring upon on yourself. मैम, आप क्या कहना चाहेंगे, क्या थॉट प्रोसेस था और इस इवेंट के बारे में क्या कहना चाहेंगे और कैसे आइडिया आया कि इस तरह का? कैन वी Please keep the door shut. Can somebody be there to just keep? Can one volunteer be there to keep the door shut? Thank you so much. We are talking about a very important topic today, and I have been doing this work for a very long time now. आप में से किसी को आइडिया है कि what does the statistics say? How many percent of children in India are sexually abused? 53%. Are you serious? 53%? का मतलब हुआ, अगर आपको उसे नंबर में कन्वर्ट करना है तो 1 out of 2. उसके बाद भी कोई इस बारे में बात नहीं करता. आपको कभी सुनाई देता है कोई बच्चा आकर के आपसे पूछे या बोले कि मेरे साथ ऐसा कुछ हुआ है? क्यों नहीं बोलता है बच्चा? बच्चा इसलिए नहीं बोलता है क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम 90% ऑफ द टाइम द किड नोज द अब्यूज़र, राइट? उसकी आवाज़ रोक दी जाती है, उसे बात नहीं करने दिया जाता है इस बारे में. या कितनी बार ऐसा होता है कि बच्चे 2 साल के हैं, 3 साल के हैं, 4 साल के हैं, ये क्या बोलेंगे? इनको तो ये भी नहीं बोलना आता है कि मम्मा मेरा डाइपर चेंज कर दो, राइट? तो ये कैसे बोलेंगे कि किसी ने मुझे वहाँ पर टच किया है? नहीं बोल सकते हैं. दूसरी चीज़ ये है कि उनको ये भी नहीं पता है कि प्राइवेट पार्ट्स के नाम क्या होते हैं प्रॉपरली. हाउ मेनी ऑफ यू कैन एक्चुअली से पेनिस एंड वजाइना विदाउट बींग हिचकिचाए बिना, हेजिटेट किए बिना, राइट? जब हमने उसके ऊपर गिल्ट अटैच किया है, शेम अटैच किया है, डर्ट अटैच किया, तो ऑब्वियसली एनी वन हु हैज़ गॉन थ्रू चाइल्डहुड सेक्शुअल अब्यूज़ इज़ गोइंग टू फील द सेम वे दैट ही और शी इज़ डर्टी, गिल्टी एंड अशेम्ड. आपको क्या लगता है कौन सा जेंडर अब्यूज्ड है? औरत. औरत को तो भैया जब छोटी होती है ना तभी तैयार कर देते हैं थोड़ा बहुत बोल बोल करके कि ऐसे ढक के जाना, रात को मत जाना, शाम को जाना. 53% ऑफ चिल्ड्रन इन इंडिया, 53% चिल्ड्रन आर मेल एंड दे डोंट स्पीक अबाउट इट बिकॉज मोस्ट ऑफ द टाइम व्हाट हैपेंस इज दैट दे आर डिवॉइड ऑफ एन एरे ऑफ इमोशन. रोना नहीं, लड़की की तरह चलना नहीं, लड़की की तरह बात करना नहीं. अगर किसी ने ये सब कुछ किया है तो उसकी बुली हो जाएगी इफ़ ही विल गो एंड टॉक अबाउट इट. एंड आई एम श्योर आउट ऑफ सो मेनी पीपल हु आर स्टैंडिंग देयर, आई एम वेरी श्योर मोस्ट ऑफ यू नो इट, राइट? सो दैट्स इट. सो दिस इज़ वॉट आई हैव बीन वर्किंग फॉर. आई हैव बीन वर्किंग फॉर दिस इन इंडिया, आई हैव बीन वर्किंग फॉर दिस इन सिंगापुर, कम्बोडिया, म्यांमार, बताम, Malaysia, we have been doing it in all these countries. We have been working with children, we have been working with trafficked children, we have been working with sexual abuse victims. There are so many stories which I will be later sharing when I will be talking about it. And if you guys can actually bring this cause forward, aap media ho, hamare bare mein mat likho lekin cause ke bare mein zarur se likho. Jab aap bolna shuru karoge to duniya bolna shuru karegi aur uske baad hi change aayega. So that is the reason why, because of the visibility, Ram the cause has been started, so that people know that we exist,
हमने 500,000 चिल्ड्रन इंडिया में एनेबल किए हैं. हमारे पास गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड है फॉर क्रिएटिंग द लार्जेस्ट चाइल्ड सेफ गार्डिंग सेशन ऑफ द वर्ल्ड. बट वी वॉन्ट टू नाउ प्रोजेक्ट इट आउट सो दैट पीपल नो वॉट वी आर डूइंग सो दैट टुमारो इफ समथिंग हैपन्स एंड इफ वी कॉल एंड से दैट वी आर देयर दे लिसन टू अस. इसलिए आप क्या कहना चाहेंगे जब एक सेलिब्रिटी बात करता है तो लोग सुनते हैं क्योंकि उनकी फैन फॉलोइंग भी होती है, तो आपको लगता है कि सेलिब्रिटी बहुत बड़ा पार्ट प्ले कर सकते हैं इस तरह के कॉज में? जो लोग इन्फ्लुएंशियल हैं सोसाइटी में, आई थिंक उनकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है कि वो सोसाइटी में जितने भी इविल्स हैं उनको हटाने में, उनको कम करने में या उनको बिल्कुल पूरी तरह से मिटाने में जितनी मदद कर सकें वो सोसाइटी की उतनी करनी चाहिए. बिकॉज लोग हम लोग के एग्जांपल्स लेते हैं, हम लोग की बात सुनते हैं, बिलीव करते हैं, इसलिए हम लोग की बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है. तो यस, सेलिब्रिटी का किसी भी इस तरह के सोशल कॉज में हिस्सा लेना, उसको सपोर्ट करना आई थिंक कैन मेक अ ह्यूज चेंज, बिग चेंज टू द सोसाइटी. सो आई कम फ्रॉम लंडन एंड SNA के सिर्फ इंडिया में होता है, आई थिंक पूरी दुनिया में होता है, एंड इट्स रियली डिस्गस्टिंग एंड शेमफुल फॉर एनीबडी टू लाइक ही सेड यू नो द गॉड्स चिल्ड्रन एंड ऐसे बच्चों के साथ ऐसा जो किया जाता है, इट्स रियली सैड यू नो. इसकी पूरी लाइफ में इफेक्ट होता है एंड आई गेस जितने भी लोग ज़्यादा सपोर्ट कर सकते हैं ये कॉज को विल बी awesome because it's such an important matter and it's a very serious matter, so as many people you guys can also reach will be really helpful. So there are award is happening, so are you expecting any award or something? Getting an award? I don't know. Okay, thank you so much and all the best. मुझे एनी कॉज रिलेटेड कहीं ना कहीं आपको फील होता है एज अ पार्ट ऑफ सिटीजन ऑफ दिस कंट्री और एनी कंट्री यू नीड टू टेक पार्ट इन ऑल द सोशल अवेयरनेस एंड एवरीथिंग. बट दिस कॉज इज समथिंग विच आई थिंक एवरीबडी नीड्स टू नो बिकॉज this is something which is very brutal, means this is completely inhuman because I am supporting here the cause which gives me goosebumps when I hear about it, because to whom you do it, they are infants, they are kids, and child abuse is something jo I don't think usse bada bura ya bahut kharab पाप जिसे कहते हैं ना हो सकता है. सो आई थिंक हमें ये अवेयर करना बहुत ज़रूरी है लोगों को कि देयर इज़ चाइल्ड अब्यूज़ एंड मैक्सिमम मतलब जैसे दो में से एक बच्चे चाइल्ड अब्यूज़ का शिकार होता है और हम कभी नहीं समझ पाते उस बच्चे की जो बिहेवियर जो बॉडी लैंग्वेज चेंज होती है. आई थिंक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द पेरेंट्स एंड एवरीवन टू एजुकेट योर किड्स अबाउट चाइल्ड अब्यूज़. उनको बताना बहुत ज़रूरी है व्हाट इज़ गुड टच व्हाट इज़ बैड टच. इट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड आई एम वेरी हैप्पी दैट आई एम हियर. एट द सेम टाइम आई एम सैड बिकॉज वी आर टॉकिंग अबाउट इट एंड बिकॉज दिस इज़ हैपनिंग. This should not be happening and this is a step, so we all should take a step and at least educate our kids. Six different scores hai jinko highlight kiya gaya hai yahan pe, to kya kehna chahenge kitna easily audience tak ke pahunchegi ye cheez? See, easily it will go through you all people, but yes, jo six cause hain wo bahut bahut acche cause hain aur un cause ke liye hum sabko kahin na kahin hame initiative lena chahiye. And today I'm here for child abuse and I really feel bad because last couple of months or years you keep on listening to lot of child abuse and rapes and all that, which sometimes I fail to understand because ऐसे लोगों की क्या मानसिकता है मुझे वो समझ नहीं आती जो उतने छोटे बच्चों को भी नहीं छोड़ते हैं. सो आई थिंक वी रियली नीड टू फाइट अगेंस्ट इट एंड स्टैंड टुगेदर एंड सेव अवर चिल्ड्रन. अगर अवेयरनेस का
डेफिनेटली मैं सबसे ये रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ और कहना चाहती हूँ, प्लीज़ सबसे पहले अपने बच्चों को अवेयर करिए कि कौन सा गुड टच है, कौन सा बैड टच है. एंड प्लीज़ फॉर गॉड सेक, आपके आसपास बच्चे हैं, आप वही नवरात्रों में उन्हीं बच्चों की पूजा करते हो, फिर उन्हीं बच्चों के संग गलत काम करते हैं. तो प्लीज़ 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 आई रिक्वेस्ट यू ऑल कि अपनी ये थिंकिंग बदलिए, हर एक को एक अच्छी नज़र से देखिए एंड प्लीज़ प्रोटेक्ट योर किड्स. थैंक यू सो मच. थैंक यू. डेफिनेटली हमेशा हर सेलिब्रिटी को इन सब चीज़ों के ऊपर ध्यान देना चाहिए क्योंकि ये बहुत मायने रखता है. क्योंकि हम जितना करते हैं वो सारी आवाम को दिखता है और वही चीज़ लोग सीखते हैं, और जो दिखते नहीं हैं, जो लोग दुनिया में लोग उनको जानते नहीं हैं, और वो ये सब चीज़ें करने के लिए एक तरीके से उनको हिम्मत मिलती है कि हाँ अगर ये लोग कर रहे हैं, अपना इतना वक्त निकाल के ऐसे काम कर रहे हैं तो वो भी करें. देखिए मैंने हमेशा से बोला अवेयरनेस हर चीज़ की होना चाहिए, चाहे वो सेक्स हो चाहे कुछ भी हो, वो गलत चीज़ नहीं होती है. आपको हमेशा हर चीज़ का ध्यान रखना चाहिए. मैंने इससे पहले भी एक इंटरव्यू में बोला था कि मेरे जब बच्चे होंगे तो मैं उनको ज़रूर सेक्स एजुकेशन दूंगी ताकि उनको आगे वो चीज़ पता चले. और सेक्स गंदी चीज़ नहीं है, वो लोगों ने दिमाग में ये चीज़ डाल दी है कि ये गंदा होता है वो गंदा होता है, लेकिन हमारे जो बच्चे होते हैं उनके साथ ऐसी चीज़ें हो जाती है और उनको पता भी नहीं चलता है कि उनके साथ क्या हुआ है. तो एटलीस्ट उनको ये सब पता होना चाहिए, उनको बताना चाहिए कि आगे जाके आपके साथ ऐसा हो सकता है, अगर किसी ने ऐसा किया तो कैसे रिस्पॉन्स करना है. तो अवेयरनेस होना बहुत ज़रूरी है. तो आपको लगता है जो सेलिब्रिटी अगर बोलते हैं तो लोग ज़्यादा सुनते हैं, तो आपको लगता है सेलिब्रिटी को मतलब आगे आना चाहिए इस कॉज के लिए जिस तरह से आप आई है? बिल्कुल सभी आते हैं. मैं क्या बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ हैं, लाइक प्रियंका है, मैं हमेशा उनकी पोस्ट देखती हूँ. बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ हैं जो इन सब चीज़ों के लिए हमेशा अवेयर करते हैं पब्लिक को, क्योंकि पब्लिक हमें फॉलो करती है और वो चीज़ जो पोस्ट होती है, जो सोशल मीडिया पे हमारी बातें होती हैं, वो पब्लिक को पता रहती है. इसके अलावा आप रैंप पर वॉक करने वाली है और अवार्ड भी मिलने वाला है, उस बारे में कुछ बताना चाहिए? हाँ, मुझे तो मिल रहा है एंटरटेनमेंट का अवार्ड और दूसरी चीज़ ये है कि मैं एक शटर उसके लिए वॉक करूँगी, ताकि मेरी लाइफ के अंदर बहुत सी ऐसी चीज़ें हुई हैं जिन्होंने कभी कभी मुझे रोकने की कोशिश की थी लेकिन मैं रुक नहीं पाई, और मुझे जो अपनी लाइफ के अंदर जो अचीव करना है, जो बोलना रहता था, जो करना रहता था, बिग बॉस के थ्रू मैंने बोला है और किया है. सभी यहां पर आ रहे हैं और सपोर्ट कर रहे हैं जी. बिल्कुल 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 आशीष सुधांशु एंड एवरीबडी हु हैज़ कम टू सपोर्ट. आज जो आए हैं मुझे बहुत अच्छा लग रहा है. मैं मुंबई शायद ये दूसरी बार आई होंगी क्योंकि मैं इंडिया में रहती नहीं हूँ एंड जी सिंगापुर से हूँ, और जिस तरह से मुंबई ने अपना हार्ट इस कॉज के लिए खोला है वो देख के मुझे बहुत खुशी हो रही है. एंड डेफिनेटली क्योंकि व्हाट आई हैव सीन इन इंडिया इज़ दैट पीपल लिसन टू सेलिब्रिटी. So when if the celebrities come forward and speak about it, they will listen to it and they will follow. और बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो trends follow करते हैं. जैसे मैं अपने relatives को देखती हूँ या लोगों को देखती हूँ जान पहचान
पहन के, वो काफ़ी सारे ट्रेंड्स वगैरह फॉलो करते हैं जो सेलिब्रिटीज़ फॉलो कर रहे होते हैं. तो यू नो फॉर समबडी लाइक हर हु इज़ ऑलरेडी, जैसे ये बता रही हैं कि इन्होंने बिग बॉस में जो कुछ भी किया, जो कुछ सब अपना किया, वॉट एवर बैरियर केम शी शैटर्ड एंड शी वेंट अहेड एंड शी डिड इट. सो दैट कुड बी समथिंग विच वेमेन कैन रिलेट टू, क्योंकि आजकल ये बहुत होता है, देर इज़ अ ग्लास सीलिंग दैट एग्जिस्ट एंड शी हैज़ शैटर्ड इट, एंड डेफिनेटली इफ शी स्पीक्स अबाउट इट देर विल बी मेनी अदर वेमेन हु वुड वॉन्ट टू शैटर इट. तो सेलिब्रिटी सपोर्ट के लिए मैं बहुत बहुत आभारी हूँ. नॉट ओनली सेलिब्रिटी सपोर्ट, वो सेलिब्रिटीज़ भी साथ में हैं, साथ में और भी बहुत सारे लोग हैं जो जुड़ गए हैं कॉज के साथ, वो देख के मुझे बहुत खुशी हो रही है. और मैं एक दिन यही देखूँगी कि हो सकता है काफ़ी सारा ट्रांसफॉर्मेशन हो जाए 53% से. ट्रांसफॉर्मेशन आपने जस्टिन टिम्बरलेक को देखा है क्या पहले? इज लाइक प्योर लाइक ट्रांसफॉर्मेशन एग्जैक्टली. उस कॉज के लिए आया हूँ जिसके लिए हम लोग बहुत चीज़ें छुपाते हैं, बोल नहीं पाते हैं, दैट इज़ लाइक ब्रेकिंग द बैरियर्स ऑफ जेंडर बैरियर. सो बहुत लोग होते हैं जो कुछ करना चाहते हैं, कर नहीं पाते हैं, फैमिलीज़ को बोल नहीं पाते हैं, दैट इज़ लाइक द एलजीबीटी कम्युनिटी. सो आई एम फॉर दैट कॉज, आई एम स्टैंडिंग फॉर दैट कॉज एंड वॉकिंग द रैम फॉर दैट कॉज. एंड एवरीबडी हु इज़ क्लोजेटेड या फिर जो भी अंदरूनी अपने चाहत या फिर अपने यू नो इश्यूज़ रखते हैं, दे शुड कम ओपन एंड दे शुड टॉक अबाउट देमसेल्व्स, बिकॉज एक ही ज़िंदगी है, आप किसी और की ज़िंदगी जी नहीं सकते हो. तो रैदर आप अपनी ज़िंदगी जियो और खुल के जियो. सो आई एम सपोर्टिंग दैट कॉज. मैंने बहुत सारे देखे हैं, बचपन से देखे हुए हैं. सो मैं ऐसा एक इंसान हूँ जो कहूँगा नहीं कि मैं क्या हूँ, बट शायद मेरी हरकतें या फिर मेरे चॉइसेस या फिर मेरा पहनावा या फिर मेरा काम जो होता है वो प्रूव कर देता है आई बिलोंग टू एलजीबीटी कम्युनिटी. सो यू डोंट हैव टू, नारा लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है. बट यस, मैं सपोर्ट करूँगा जो भी इंसान इस दौर से गुजरते हैं या फिर मेंटल टॉर्चर से. मैंने ऐसे फैमिलीज़ को भी जाना है जिन्होंने अपने बच्चों को पॉइजन भी दे दिया हुआ है. सो आई वुड लाइक द होल वर्ल्ड एंड द पीपल दोज हू आर लाइक यू नो जो अंदर रख लेते हैं वो ओपन अप हो जाएं. लाइक एक ही ज़िंदगी है, जी लो एंड इसके बाद ज़िंदगी ना मिलेगी दोबारा. सो आई एम सपोर्टिंग दिस कॉज एंड बचपन से देखा हुआ है, मैंने भी बहुत कुछ फेस किया हुआ है, इसलिए स्ट्रांग हूँ, शायद ओपन हूँ इसलिए. थैंक यू.